हाँ तो मेरे महारथियों देखो, मैं सोने के चिराग को इन बीजों के बीच में छुपा देता हूँ। तो क्या तुम सब ढूंढने के लिए रेडी हो? हाँ तो अब सबसे पहले चिमकांडी तू आ। हाँ तो तुम सब देखो, सबसे पहले मैं अपना हाथ डालकर निकालती हूँ। कुछ अनोखी चीज उड़ी मेरी मैया। ये मेरे हाथ तो ये छोटा सा सुअर लगा है, अब इसका मैं क्या करूँ? हाँ तो चिमकांडी ये पकड़ अपना बड़ा सुअर। क्या सच में ये मेरा है? चलो फिर तो मेरे मजे आ गए। अब मैं चली बॉयफ्रेंड के साथ पार्टी करने। हाँ तो अब मैं भी अपनी किस्मत आजमा कर देखती हूँ। चलो अब शुरू करती हूँ। हे प्रभु कुछ अच्छा निकलना। बुरी मैया देखो मेरे हाथ में एक स्ट्रॉबेरी आई है, अब मैं क्या करूँ? अरे ओ चिमकांडी रो क्यों रही है? ले पकड़ स्ट्रॉबेरी का एक बड़ा पैकेट और अब मजे करो।